जल्दी जल्दी के चक्कर में ट्रेन का टिकट कटवाना भूल जाएंगे और टीसी आ जाएगा, ऐसा कभी हम सोचे भी नहीं। तो चलिए आप लोग को हम शुरू से बताते हैं। जैसा कि आप लोग को पता है हम कुछ दिनों से दार्जिलिंग में रह रहे थे, तो आज फाइनली हम अपने जा रहे हैं होम टाउन समस्तीपुर। लास्ट टाइम इतने प्यारे प्यारे पहाड़ों को देख के मजा ही आ गया, क्योंकि फिर पता नहीं कब आने का मौका मिले। पहाड़ देखते देखते हम लोग अभी पहुंच चुके हैं दार्जिलिंग बस स्टैंड, और यहाँ आके हमने कटाया 2 टिकट, जो कि 248 रुपए का हुआ। उसके बाद हम लोग बस में आके बैठ गए, बस भी निकल गई यहाँ से सिलीगुड़ी के लिए। तो बता दें यहाँ भी रुके हैं ब्रेक के लिए, मतलब लगभग 30-35 किलोमीटर आगे हैं और 30 किलोमीटर आगे जाना है, तो इसलिए हम लोग ने पहले ले लिया है ब्रेक। फाइनली अभी आके हम लोग बैठ चुके हैं बिना टिकट के ट्रेन में, और यहाँ से निकल भी गई है सिलीगुड़ी से कटिहार के लिए ट्रेन। देखते देखते फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं कटिहार जंक्शन पर, और यहाँ से चेंज करेंगे हम ट्रेन समस्तीपुर के लिए। यहाँ बहुत देर इंतजार करने के बाद फाइनली आ गई समस्तीपुर का ट्रेन, तो ट्रेन में आके हम सो गए। तो फाइनली अभी हम पहुंच चुके होम टाउन समस्तीपुर में। थैंक फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।